الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين النجوم الهدى الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے بھائیوں اور دوستو عزیزوں یہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے اور اس کا یہ اختتام ہے آج ذوالحجہ کے مہینے کی 26 تاریخ ہے اور 3 یا 4 دن کے بعد یہ مہینہ ختم ہو رہا ہے اور ہجری سال کا یہ آخری مہینہ ہے اور اس کے بعد اگلا مہینہ محرم الحرام کا شروع ہوتا ہے جو اسلامی سال کا ہجری سال کا پہلا مہینہ ہے تو ذوالحجہ کے مہینے کی 28 تاریخ کو سن 23 ہجری کے اندر سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو ان پر حملہ ہوا اور یکم محرم الحرام کو سیدنا و مولانا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا المناک واقعہ پیش آیا تو ہجری سال کی ابتدا ہجری سال کا اختتام بھی قربانی پر ہوتا ہے کہ 18 ذوالحجہ کو حضرت سیدنا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا المناک واقعہ پیش آیا اور پوری اسلامی تاریخ کے اندر سب سے زیادہ مظلومانہ جو شہادت ہے وہ سیدنا حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہے گزشتہ جو میں اس پر کچھ عرض کرنے کا ارادہ تھا لیکن ایک مہمان تشریف لائے ہوئے تھے تو پھر انہوں نے جمعہ پڑھایا آج سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کے کچھ واقعات آپ حضرات کی خدمت میں عرض کرنے ہیں ایک تو ہمیں اس حوالے سے بھی یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ سال کا اختتام ہے ہجری سال اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے سال مکمل ہو رہا ہے تو اس سال کی تکمیل پر ہم میں سے ہر ایک کے اپنی دیکھنے کی بات یہ ہے کہ ہم نے اس پورے سال کے اندر کیا کھویا ہے کیا پایا ہے پورے سال میں ہم نے اپنی زندگی کو کس انداز سے گزارا ہے کتنے اللہ تعالیٰ کے حکم ہم نے پورے کیے اور کتنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقے ہم نے ان کو اپنی زندگی میں جگہ دی ہے اور کس قدر اللہ جل جلالہ کے عوامر کے پورا کرنے میں ہم سے کوتاہی ہوئی کمی ہوئی سستی ہوئی غفلت ہوئی لاپرواہی ہم نے کی ہے اور کتنا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کو ہم نے چھوڑا ہے تو اس پر ہمیں ندامت ہو افسوس ہو اور آئندہ جو سال شروع ہو رہا ہے تو اس میں ہم ایک تو ہمیں پچھلے سال پر اپنی زندگی پر ندامت ہونا چاہیے اور افسوس ہونا چاہیے اور اس بات کا بھی ہمیں دھیان ہونا چاہیے ایک تو ہمیں اسلامی مہینوں کے بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اسلامی سال اختتام پذیر ہو رہا ہے اور آگے اسلامی سال شروع ہو رہا ہے لیکن ہمارے معاشرے میں اس کا کوئی احساس نہیں ہوتا کہ اسلامی سال کے اختتام میں آگے نیا سال شروع ہو رہا ہے لیکن جب دسمبر ختم ہوتا ہے جنوری شروع ہوتی ہے تو پوری دنیا میں ہلا گلا ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ ایک سال ختم ہو کے نیا سال شروع ہو رہا ہے اسلامی سال ختم بھی ہو جائے اگلا سال شروع بھی ہو جائے کسی مسلمان کو پتہ بھی نہیں ہوتا تو یہ ہماری دین سے غفلت ہے دین سے لاپرواہی ہے
अपनी इस्लामी तारीख से लापरवाही और गफलत का नतीजा है ये, और गफलत की निशानी है ये, इसलिए हमें इसका भी ख्याल रखना चाहिए। बहरहाल आज हम मैंने हज़रत सैयदना हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ज़िंदगी के कुछ हालात आप हजरात की खिदमत में अर्ज़ करने हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो शख्सियत हैं कि बाकी जितने सहाबा हैं वो सारे के सारे मुरीद रसूल हैं, वो ख़ुद हुज़ूर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और इस्लाम कबूल किया है। लेकिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वो शख्सियत हैं कि जो मुराद रसूल हैं, जिनको ख़ुद अल्लाह जल्ला जलालुहु के नबी पैगंबर इस्लाम हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह जल्ला जलालुहु से ख़ुद मांगा है। चुनाचे बुध का दिन गुज़र के जुमेरात की रात थी और उसमें अल्लाह के नबी ने अल्लाह जल्ला जलालुहु से दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब, ऐ अल्लाह तो इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा। पहले ये दुआ मांगी कि या अल्लाह इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा दो उम्रों में से किसी एक के ज़रिए से, अमर इब्न हिशाम जो अबू जहल था उसके ज़रिए से इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा, या उमर इब्न खत्ताब के ज़रिए से इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा। और फिर ख़ास कर हज़रत उमर के लिए दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़ल इस्लाम बि उमर इब्न खत्ताब ख़ासतन, अल्लाह इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा उमर इब्न खत्ताब के ज़रिए से। इस्लाम गरीब था, अजनबी था और मुसलमान इंतहाई कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे थे, मज़लूमाना ज़िंदगी गुजार रहे थे। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के दरबार में अर्ज़ की कि अल्लाह इस्लाम अजनबी है, इस्लाम गरीब है और मुसलमान दुनिया में ज़िल्लत और ख़ारगी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अल्लाह मुसलमानों को और इस्लाम को इज़्ज़त अता फरमा उमर इब्न खत्ताब के ज़रिए से। अब हम खुद सोच लें कि इस्लाम की इज़्ज़त अल्लाह के नबी मांग रहे हैं, उमर इब्न खत्ताब के ज़रिए से मांग रहे हैं, और फिर अगले दिन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह ने हिदायत अता फरमाई और ईमान की दौलत अल्लाह तआला ने अता फरमा दी। उनके ईमान लाने का वाक़या भी किताबों में लिखा हुआ है कि एक दफ़ा जब मुसलमानों की तादाद 39 हो गई और हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी मुसलमान हो गए, दो तीन दिन पहले ये मुसलमान हुए, अब कुफार ने ये आपस में मशवरा किया कि अब हमज़ा भी मुसलमान हो गया है और कुफर की के ऊपर एक दराड़ पड़ गई है, बड़ी सख्त किस्म की चोट पड़ी है कुफर के ऊपर, अगर इसी तरह मोहम्मद अलैहिस्सलाम की दावत जारी रही और लोग मुसलमान होते रहे तो कुफर कमज़ोर होता जाएगा, इस्लाम दुनिया में फैलता जाएगा, लिहाजा इस किस्से को ख़त्म कर देना चाहिए। आपस में मशवरा हुआ और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इंतखाब हुआ कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर सकते हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने तलवार ली, लंगी तलवार ली और अपने घर से निकले हुज़ूर अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के इरादे से। रास्ते में हज़रत नुऐम इब्ने अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला सहाबी रसूल, उनसे मुलाकात हुई, उन्होंने देखा कि उमर के तेवर बदले हुए हैं और गुस्से में लगता है, हालात बदले हुए हैं, नंगी तलवार हाथ में है। पूछा कि उमर खैरियत है, कहाँ का इरादा है? उसने कहा, हज़रत उमर ने कहा कि मैं नाऊज़ बिल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा कि क्या तुम्हें बाकी को अगर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दोगे तो बनू हाशिम और कुरैश तुम्हें छोड़ेंगे? तो इन्होंने कहा, लगता है कि तू भी बेदीन हो गया, मुसलमान हो गया। अब इनकी आपस में लड़ाई होने लगी तो नुऐम इब्ने अब्दुल्लाह ने कहा कि ऐ उमर, तू पहले अपने घर की खबर ले ले, तेरी बहन, तेरा बहनोई सईद इब्न ज़ैद वो मुसलमान हो चुके हैं। हज़रत उमर ने कहा, ये कैसे हो सकता है कि उमर भी बहन मुसलमान हो जाए? वहाँ से वापस आए, अब बहन के घर आए, तो जब आए घर में तो दरवाज़ा अंदर से बंद था, तो इन्होंने दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर में हज़रत खुबाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, खुबाब बिन अर्थ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो उन दोनों मियाँ बीवी को, हज़रत उमर की बहन इनके बहनोई को कुरान पढ़ा रहे थे छुपकर। तो जब उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया और आवाज़ दी तो वो तो अंदर जाके दूसरे कमर में छुप गए कि उमर आ गया है, पता नहीं क्या हाल हमारा करेगा। तो जो उन बहन ने दरवाज़ा खोला, गुस्से की हालत में थे और उसी हालत में बहन से पूछा कि तुम क्या कर रहे थे?
उन्होंने कहा हम कुछ भी नहीं कर रहे थे। तो जब गुस्सा किया, डांटा, फिर उमर के रज़ी अल्लाह ने अपनी बहन के सर पर कोई चीज़ मारी जिससे उनके सर से खून निकलने लगा। तो हज़रत उमर की बहन ने कहा कि ऐ उमर, हमें इसलिए मारा जाता है कि हमने अपने बाप दादा का दीन छोड़कर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन अख्तियार किया है, तो चाहे तुम्हारा जो जी चाहे कर ले, हमारी जान भी निकल जाए, लेकिन हम मोहम्मद अलैहिस्सलाम को दीन को नहीं छोड़ सकते। इसलिए कि जिस बाप, जिस माँ का दूध ऐ उमर तूने पिया है, उसी माँ का दूध मैंने भी पिया है। जिस बाप के घर में परवरिश तूने पाई है, मैं भी उसी खत्ताब की बेटी हूँ। तू अगर अपने बाप दादा का ना हक और झूठा और बातिल दीन नहीं छोड़ सकता, तो मैं मोहम्मद अलैहिस्सलाम का सच्चा दीन कैसे छोड़ सकती हूँ। जब ये कहा, तो क्योंकि बहन को मारा था और बहनोई जब छुड़ाने के लिए, तो उनको भी लिटा के खूब मारा और बहन के सर से खून निकल रहा था। तो ये हालत देखकर फिर वो गुस्सा भी ठंडा हो गया। फिर पूछा कि अच्छा तुम बताओ, तुम क्या कर रहे थे, क्या पढ़ रहे थे, वो मुझे दिखाओ जो तुम पढ़ रहे थे। तो वो सहीफा जो था उसमें सूरह ताहा की आयात लिखी हुई थी। तो बहन ने कहा कि ऐ उमर, तू नापाक है और ये कुरान है, ये पाक है। नापाक आदमी कुरान पाक को नहीं छू सकता, हाथ नहीं लगा सकता। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहरून, ये पाक है, इसको पाक ही हाथ लग सकते हैं, लिहाजा तुम नापाक को हाथ नहीं लगा सकते, लिहाजा तुम पहले गुस्ल करो और उसके बाद तुम इसको हाथ लगा सकते। वहीं बहन के घर में गुस्ल किया, कपड़े बदले और उसके बाद पढ़ा और सूरह ताहा की आयात पढ़ी। जब आयात पर पहुँचे तो हालत ही बदल गई और कहा कि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में ले। वो जो कत्ल करने के इरादे से आया था, वो खुद हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में मकतूल होने के लिए जा रहा है। और ये जब गए हुजूर अलैहिस्सलाम, उस वक्त दार अरकम के अंदर, ये वहाँ एक घर था हज़रत अरकम बिन अरकम रज़ी अल्लाह तआला के घर में हुजूर अलैहिस्सलाम छुप कर सहाबा को तालीम दिया करते थे। और वो इस्लाम के अंदर सबसे पहला मदरसा था मक्की ज़िंदगी में, जिसके अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम अपने सहाबा को दीन सिखाया करते थे। जो मुसलमान होता था वहाँ छुप के आता था, वहाँ हुजूर अलैहिस्सलाम दीन सिखाते थे। तो जब ये वहाँ जाने लगे तो सहाबा दरवाज़ा बंद किए हुए वहाँ अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन सीख रहे थे। हर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ मौजूद थे। तो हर उमर रज़ी अल्लाह तआला जाके दरवाज़ा खटखटाया, तो अंदर से किवाड़ों के अंदर से सहाबा ने देखा कि उमर है और हाथ में तलवार भी है। सहाबा घबरा गए कि उमर है, पता नहीं किस नीयत से आया है, नंगी तलवार हाथ में पकड़ी हुई है। तो हज़रत हमजा रज़ी अल्लाह तआला शेर खुदा थे, उन्होंने फरमाया कि खोल दो दरवाज़ा, अगर उमर अच्छी नीयत से आया है तो हम इसका इस्तकबाल करेंगे, अच्छे तरीके से पेश आएंगे, अगर गलत नीयत से आया है तो इसी की तलवार से इसका सर में कलम करूंगा, सर उतारेंगे। इससे कि सहाबा बहादुर थे, सहाबा बुजदिल नहीं थे। तो दरवाज़ा खोला, हुजूर अलैहिस्सलाम ने गरीबान पकड़ा और पकड़ के फरमाया कि उमर अभी तक वक़्त नहीं आया तेरी हिदायत का। तो अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, वक़्त आ गया है, कलमा पढ़ाइए, मुसलमान होने आया हूँ। और वहीं कलमा पढ़ा और मुसलमान हुए। और जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला मुसलमान हुए, सहाबा ने अल्लाह अकबर का नारा लगाया, मक्का की सारी वादी के अंदर अल्लाह अकबर की तकबीर गूंजी, क्योंकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला मुसलमान हुए। और बाद लोगों ने लिखा है कि जब उमर मुसलमान हुए, उधर मक्का की वादी में नारा तकबीर बुलंद हुआ, उधर आसमान के फरिश्तों ने भी नारा तकबीर लगाया कि उमर मुसलमान हुए। इसलिए कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से इस्लाम की इज्जत को मांगा था, और उमर इस्लाम की इज्जत थी, अल्लाह ताला ने इस्लाम की इज्जत इस्लाम की झोली में डाल दी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की झोली में डाल दी। और जब फिर उसके बाद हमजा भी मुसलमान हो गए, हर उमर भी मुसलमान हो गए, कुछ वक़्त गुजरा तो नमाज का वक्त हुआ, हुजूर अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ने लगे दार अरकम के अंदर, उसी घर के अंदर। हज़रत उमर ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल क्या करने लगे हैं? फरमाया नमाज पढ़ने लगे हैं। तो अर्ज़ किया कि बैतुल्लाह में क्यों नहीं पढ़ते, यहाँ क्यों पढ़ रहे हैं? तो फरमाया कि बैतुल्लाह में हमें कौन नमाज पढ़ने देगा। हज़रत उमर ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, उमर मुसलमान हो जाए और मुसलमान छुपकर नमाज पढ़े, ये हो नहीं सकता। आज बैतुल्लाह के अंदर जाकर हुजूर अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ेंगे, आपके सहाबा भी नमाज पढ़ेंगे।
चुनाचे दो सफ़ें बनाई, एक सफ़ के आगे हर हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु, दूसरी सफ़ के आगे हर सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु। दोनों सफ़ों में जाके बैतुल्लाह के अंदर आज इस्लाम का चिल्ला पूरा हो रहा है। 39 के बाद 40वां नंबर हज़रत उमर मुसलमान हो रहा है और आज पहली दफ़ा हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपने सहाबा के साथ बैतुल्लाह के अंदर जाके नमाज पढ़ रहे। आज इस्लाम को इज्जत मिल रही है, इस्लाम का चिल्ला पूरा हो रहा है। तो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु शख्सियत हैं जो इस्लाम की इज्जत है, जिनको अल्लाह के नबी ने इस्लाम की इज्जत फरमाया है। तो मुसलमान हो गए हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु और वह हज़रत फिर 40वें नंबर पर मुसलमान हुए और फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस कदर इताअत की और हुज़ूर अलैहिस्सलाम के यहाँ इस कदर मकाम हासिल किया, अल्लाह के यहाँ इस कदर मकाम हासिल किया कि बाकी 38 से तो करते करते आगे निकल आए और पहले के बाद दूसरे नंबर पर पहुँच जाए। अल्लाह के नबी ने यहाँ तक फरमा दिया, लो काना बादी नबीउल्लाह काना उमर, अगर मेरे बाद नबूवत का सिलसिला चलता होता, नबूवत बाकी होती तो उमर इस काबिल था कि अल्लाह इसको नबी बना देता। इस कदर अल्लाह ने फिर मकाम अता फरमाया और फरमाया कि लकद काना फीमा कबलकुम मिनल उम्मति मुहद्दसून, के फरमाया कि तुमसे पहले जितनी उम्मतें गुजरी हैं उन उम्मतों के अंदर मुहद्दस लोग होते रहे। एक होता है मुहद्दस, जो हदीस बयान करने वाला, शेखुल हदीस, मुहद्दिसीन हदीसें बयान। एक होता है मुहद्दस, मुहद्दस उस शख्सियत को कहते हैं कि जो नबी तो नहीं होता लेकिन फिर भी अल्लाह जल्ला जलालहू उससे कलाम फरमाते हैं, अल्लाह ताला उसके दिल में इल्हाम फरमाते हैं, जो नबी नहीं होता। तो अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि तुमसे पहली उम्मतों के अंदर हर उम्मत के अंदर कोई ना कोई मुहद्दस गुजरा है और फरमाया कि अगर मेरी उम्मत के अंदर कोई मुहद्दस है तो वह सैयदना उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। तो उमर को हुज़ूर ने मुहद्दस फरमाया है, यानी ऐसी शख्सियत जिस पर अल्लाह, जिसके दिल पर अल्लाह इल्हाम फरमाते हैं। और फिर फरमाया कि इन्नल्लाह जाल अल-हक अला लिसानि उमर व कल्बिही, कि अल्लाह जल्ला जलालहू ने उमर के जुबान पर भी हक को जारी फरमा दिया और उमर के दिल के अंदर भी अल्लाह ने हक को डाल दिया। तो अल्लाह ताला ने सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला को ये मकाम अता फरमाया था और बाद में वो कुरान पाक, यानी इस कदर अल्लाह ने मकाम अता फरमाया कि उलमा ने लिखा है कि कुरान पाक की 27 आयात वो सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला की मुवाफ़क़त में उतरी। इधर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला की एक राय बनी, अल्लाह जल्ला जलाले उसी राय के मुताबिक अल्लाह ने कुरान अता फरमा दिया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम के साथ बैतुल्लाह का तवाफ़ किया, तवाफ़ से फारिग हुए मकाम इब्राहिम पर आए और अर्ज़ किया कि ऐ अल्लाह के रसूल, मेरा दिल चाहता है कि यहाँ मकाम इब्राहिम पर हम दो नफल पढ़ लिया करें, इसको मुसल्ला बना दे, इस पर इसमें नमाज पढ़ा करें। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तो अल्लाह की वही का पाबंद हूँ, जब तक अल्लाह जल्ला जलालहू की तरफ से हुक्म ना आ जाए मैं मकाम इब्राहिम को मुसल्ला नहीं बना सकता। उसी वक्त अल्लाह ने आयत तारीफ में वत्तखिदो मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, कि आइंदा के लिए मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना दो और तवाफ के बाद जो दो रखते हैं मकाम इब्राहिम पर पड़ा करो। उधर हजरत उमर की चाहत हुई, ख्याल आया, हुजूर से अर्ज किया, अल्लाह जल्ला जलालहू ने कुरान बना के नाजिल फरमा दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर वालियां, पर्दा पहले नाजिल ही नहीं हुआ था, पर्दे का हुक्म ही नहीं था, पर्दा नहीं करती थी। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में हर तरह के लोग आते थे, मुसलमान भी खिदमत में हाजिर होते थे, मुनाफिक भी आते थे और वो अंदर से काफिर थे, तो हर उमर भी तशरीफ खिदमत में हाजिर थे, कुछ और भी लोग थे। तो हुजूर हर उमर ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल, आपकी घर वालियों को पर्दा करना चाहिए। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला की तरफ से जब हुक्म नहीं है तो मैं पर्दे का कैसे कह दूँ। तो अल्लाह जल्ला जलालहू ने हुक्म फरमा दिया कि ऐ नबी, कुल लिया अज़वाजी का बना थे, कि आप अपनी बीवियों से और अपनी बेटियों से और मुसलमानों की औरतों से ये कह दें कि जब घरों से निकला करें तो पर्दे के साथ निकला करें। तो पर्दे का हुक्म भी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला की चाहत पर अल्लाह ने उतारा है। और फतेह, जब बदर फतह हुआ तो बदर के बाद जो वहाँ कैदी हुए थे उन कैदियों के बारे में मशवरा जब हुआ तो जो उमर की राय थी अल्लाह ने उसी के मुताबिक कुरान उतारा है। तो हर उमर रज़ी अल्लाह तआला वो शख्सियत है जिनकी मुवाफ़क़त में अल्लाह ताला कुरान उतारते रहे, और हर उमर की राय आयात के मुवाफ़क़त में होती रही।
और फिर जब अल्लाह ताला ने हुक्मरानी अता फरमाई तो हुक्मरानी के अंदर भी अदल और इंसाफ के वो नमूने छोड़े हैं कि पूरी इंसानी तारीख में ऐसे नमूने नहीं हैं। अपने घर से अदल और इंसाफ शुरू किया। बहरीन जब फतह हुआ वहाँ से बहुत सा माल गनीमत आया, उसके अंदर मुश्क और अंबर भी था, उसके अंदर खुशबू भी थी। तो अब वो खुशबू भी मुश्क और अंबर भी मुसलमानों में तकसीम करनी थी। अब उसको कौन तोल के तकसीम करे? बीवी ने कहा, हर आतका ने क्या, अमीरुल मोमिनीन मैं तोल के वो तकसीम कर देती हूँ, हर एक को उसका हिस्सा मिल जाएगा, जितने हिस्से बनाने मुझे बताएं मैं तकसीम तोल तोल के तकसीम करूँगी। हर उमर रज़ी अल्लाह ने फरमाया कि नहीं, तुम तकसीम नहीं कर सकती, तुम तोल नहीं सकती। अर्ज़ किया क्यों? इसलिए कि फरमाया कि जब तुम उस मुश्क और अंबर को तोलोगी तो वो तुम्हारे हाथों के साथ लगेगी, और हाथों के साथ लगकर अगर तुम्हारे जिस्म पर कहीं खुजली हुई और तुमने अपने जिस्म पर खुजली की तो वो तुम्हारे जिस्म पर भी लग जाएगी, तुम्हारी कपड़ों पर भी लग जाएगी, और उमर नहीं चाहता। और जब इसको तोड़ कर जाएगा तो तुम्हारे हिस्से की मुश्क भी तुम्हें मिलेगी, और जो तुमने अपने खुजली की वजह से तुम्हारे जिस्म के साथ लग गई है वो ज़्यादा होगी, बाकियों से वो इतनी खुशबू ज़्यादा तुम्हें मिल जाएगी। उमर नहीं चाहता कि उमर के घर वालों को इतनी खुशबू भी बाकियों से ज़्यादा मिले, इतनी खुशबू भी उनके हिस्से में ज़्यादा है। ये अदल व इंसाफ था हर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। आज हम नाम तो लेते हैं मदीना का, लेकिन हाल हमारा क्या है? हमारे हुक्मरानों का हाल क्या है? हमारे वज़रा का हाल क्या है? इनकी अय्याशियों का हाल क्या है? अवाम का खून चूस चूस के ये अपनी अय्याशियाँ पूरी करते हैं। बिजली के बिलों में देखो, गैस के बिलों में देखो, पेट्रोल में देखो, हर चीज़ के अंदर इनका नुकता नज़र, इनका नज़रिया ये होता है कि हमने अवाम का खून चूसना है, इन्होंने हमें मुंतखब किया है, ये इन्होंने हम पर एहसान किया, लिहाजा हमने इनका खून चूसना है, इनकी हड्डियों का गूदा भी हमने निकालना है। हुक्मरान रज़ी अल्लाह तआला बीमार हो गए। तबीब ने मशवरा दिया कि आप ऐसा करें, आपको दवाई के तौर पर 2 चम्मच शहद इस्तेमाल करना पड़ेगा। मेरे भाई और दोस्तों, ये वाक़यात बयान करना आसान है, इनको सुन लेना आसान है, लेकिन आमली ज़िंदगी में लाना बड़ा मुश्किल काम है। तो हर उमर ने हकीम ने मशवरा दिया कि आपको 2 चम्मच शहद इस्तेमाल करना पड़ेगा। हर उमर रज़ी अल्लाह तआला ने अपने घर में पता किया, अमीरुल मोमिनीन है, 22 लाख मुरबा मील का हुक्मरान है, और वो शख्सियत है कि जिसके कोड़े से ज़मीन पर जलजला आया हुआ ठहर जाता है, जो मिंबर पर से आवाज़ लगाता है या सारिया इलल जबल, और इसकी आवाज़ सैकड़ों मील हज़ारों मील दूर जा रही है, और जिसके इशारे से जो दरिया को हथ लिखता है, दरिया का पानी पानी जो फौरन ऊपर आ जाता है, ये वो उमर है जिसके बारे में अल्लाह के नबी भी फरमा रहे हैं, बाजी नबी लकाना उमर, अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता। और उसके घर 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान है। घर में पता किया कि हकीम ने मुझे कहा है कि 2 चम्मच शहद इस्तेमाल करनी है, अमीरुल मोमिनीन 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान, लेकिन घर में 2 चम्मच शहद नहीं है उसके, 2 चम्मच शहद नहीं है जिसको इस्तेमाल करें। साहबा ने अर्ज किया कि अमीरुल मोमिनीन आप बैतुल माल से ले लें 2 चम्मच शहद, आप अमीरुल मोमिनीन हैं, आपका हक बनता है इतना, आपको डॉक्टर हकीम ने मशवरा दिया है, इलाज के लिए ले रहे हैं। तो हर उमर ने फरमाया कि उमर नहीं कर सकता। सारे सहाबा को जमा किया मस्जिद के अंदर और उनके सामने खुतबा दिया, और खुतबा देकर फिर फरमाया कि मुझे हकीम, मैं बीमार हूँ, हकीम ने मशवरा दिया है कि 2 चम्मच शहद इस्तेमाल करना है, मेरे घर में 2 चम्मच शहद नहीं है, मैं बैतुल माल से 2 चम्मच शहद लेना चाहता हूँ, तुम सब की मुझे इजाज़त अगर हो तो उमर शहद लेगा, अगर इजाज़त नहीं है तो उमर शहद नहीं लेगा। 2 चम्मच शहद लेने के लिए पूरे अवाम को जमा करके यह ले रहे, और आज हमारा सरकारी माल जितना है, ये जितने सरकारी मुलाजिम सरकारी ऑफिसर हैं ये सारे उसको माँ का दूध समझ के इस्तेमाल करते हैं, अरबों रुपया जो अवाम का खाते हैं ये। तो हर उमर क्या कर रहे हैं, 2 चम्मच शहद लेने के लिए भी अपने अवाम से इजाजत ले रहे। और एक दफा उनका बेटा बाजार की गश्त कर रहे थे, तो बेटा अब्दुल्ला बिन उमर, वो भी बेटा है, वो भी सहाबी है, तकवे का वो भी पहाड़ है, तो वो बाजार में ऊँट बेच रहे थे। हज़रत उमर ने पूछा कि भाई ये ऊँट जो है कहाँ से आए हैं?
तो अर्ज किया बेटे से कह रहे हैं, आज तो हमारा हाल ये है कि अपोजिशन जो भी करेंगे उसका तो एहतसाब होगा। अपनी पार्टी के बंदे जाए जितनी करप्शन मर्जी कर लें, जितना मुल्क को लूट रहे अवाम का खून चूस लें, उनके केस को अभी ठप करके रखो, अदालतों को इजाजत नहीं है उनके केस खोलने की। और हजरत उमर अपने बेटे से कह रहे हैं कि तुमने ये ऊँट कहाँ से लाए हैं? अर्ज किया कि फलां वक्त में खरीदे हैं। तो पूछा खरीदने के बाद ये चरते कहाँ रहे हैं, तुम्हारे ऊँट कहाँ चरते रहे? तो अर्ज बेटे ने अर्ज किया कि जो सरकारी चरागाह है उसमें जहाँ बाकियों के ऊँट चरते रहे हैं, तो अब्दुल्ला बिन उमर के यानी मेरे ऊँट भी वहाँ चरते रहे हैं। तो उमर ने फरमाया कि फिर जो वहाँ निगरान थे चरवाहे, उन्होंने देखा होगा कि ये अमीरुल मोमिनीन का बेटा है, ये उन्होंने तेरे ऊँटों का ख्याल ज़्यादा रखा होगा, इनको ज़्यादा चारा खिलाया होगा, और ये नाइंसाफ़ी है बाकी अवाम के साथ। उमर इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता कि उमर का बेटा इतनी भी उससे नाइंसाफ़ी हो जाए बाकी लोगों के साथ, लिहाजा इन ऊँटों को बेचो। और जितनी जब खरीदे थे उस वक़्त जितनी कीमत थी इनकी, वो तो तुम लेने के हकदार हो, वो तुम लो, और बाकी जो ऊपर कीमत बनेंगे वो सारी की सारी बैतुल माल में जमा करानी पड़ेगी, सारी बैतुल माल में जमा कर। तो 8000 दिरहम में वो ऊँट बिके उस वक़्त, 8000 दिरहम में। तो 3000 में खरीदे थे, 3000 की रकम तो अपने बेटे को दी कि ये तुम रखो, बाकी 5000 दिरहम फरमाया बैतुल माल में जमा करा दो कि तुम तुम्हारे ऊँट सरकारी जो है चरागाह में चरते रहे। ये इसको कहते हैं ना, ये अदल और इंसाफ है। अपनी ज़ात से इंसान अदल शुरू करे, अपनी ज़ात से इंसान अदल और इंसाफ शुरू करे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला खुतबे के लिए खड़े हुए, खुतबा जब देने लगे तो एक आदमी ने रोक लिया, अमीरुल मोमिनीन ने कहा कह लोगो हमारी इताअत करो, हमारी बात माना करो। तो खड़ा हो गया एक आम आदमी, उसने कहा अमीरुल मोमिनीन आप कहते हैं हमारी बात मानो, हमारी इताअत करो, हम कैसे आपकी इताअत करें? इसलिए कि आपके जिस्म पर दो चादरें हैं, और जब माल गनीमत आया था और उस वक़्त में सबको एक एक चादर माल तकसीम हुआ था, आपके हिस्से में भी एक चादर आई थी, आपके पास ये दूसरी चादर कहाँ से आई? लगता ही है कि आपने माल गनीमत में से अवाम से एक चादर ज़्यादा तो आपने रखी है, और आप इसके हकदार नहीं हैं, या आपने ज़्यादती की अवाम के साथ। ये अमीरुल मोमिनीन है, 22 लाख मुरब्बा मील का हुक्मरान है ये, और एक आम आदमी खड़े होकर उसको टोक रहा है सबके सामने। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने खुद जवाब नहीं दिया, खुद जवाब नहीं दिया, अपने बेटे से कहा कि अब्दुल्ला जवाब दो इस बात का। तो बेटा भी खड़ा हुआ, उसने कहा कि जब माले गनीमत तकसीम हुआ था हर एक के हिस्से में एक चादर आई थी, और मेरे अब्बा हज़रत उमर के हिस्से में भी एक चादर आई थी, एक चादर मुझे मिली थी, मैंने अपनी चादर अपने अब्बा को दे दी है, ये अब्बा के पास जो दो चादरें हैं एक मेरी है एक उनकी अपनी है। इतनी बारीक बीनी से हिसाब करने वाले। तो मेरे भाई और दोस्तों दे दो, इसी तरह अवाम का कितना ख्याल था। एक दफ़ा मैंने पहले भी वाक्य सुनाया है, एक दफ़ा रात को एक दफ़ा गश्त कर रहे थे बाजार में, फिर रहे थे साथ साथी भी थे, तो देखा कि एक बूढ़ा आदमी है और वो लोगों से मांगता फिर रहा है। तो पूछा कि बाबा जी क्या कर रहे हो? पूछा कौन हो तुम? उसने कहा कि मैं फलां यहूदी हूँ। ये क्या कर रहे, क्यों फिर रहे हो? तो उसने कहा मैं लोगों से मांग रहा हूँ, पैसे मांग रहा हूँ। तो कहा क्यों मांग रहे हो, बैतुल माल से वजीफ़ा जो मिलता है वो काफ़ी नहीं है तुम्हारे लिए? तो उन्होंने कहा कि वो वजीफ़ा तो है, लेकिन मैंने जो सालाना मुझसे टैक्स लिया जाता है, चंदा जो लिया जाता है, टैक्स जो मुझसे जिज़िया वसूल किया जाता है वो ज़्यादा है, और मैं अभी जो है लोगों से पैसे लेकर वो टैक्स जो है वो अदा करूँगा, और फिर इन लोगों के पैसे मैं वापस कर दूँगा। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला एक आदमी की खातिर, हमारे यहाँ तो लोग फाकों पर खुदकुशियाँ कर रहे हैं और लोग इनकी अयाशियाँ ही पूरी हो रही, लोग फाकों की वजह से खुदकुशियाँ कर रहे हैं, अपने बच्चों समेत खुदकुशियाँ कर रहे हैं, और इनकी अयाशियाँ पूरी नहीं हो रही। 2 लाख से तनख्वाह 8 लाख, 8 लाख से 25 लाख। तो
उमर रज़ी अल्लाह अगले दिन सारी कबीलों को बुला लिया और फरमाया कि ये नाइंसाफ़ी की बात है कि अगरचे गैर मुस्लिम है, जब जवान था तो कमा के हमें टैक्स देता रहे और बूढ़ा हो जाए तो फिर हम उसको दूसरों के सहारे पर मांगने के लिए छोड़ दें कि भीख मांगता रहे, ये नाइंसाफ़ी की बात है। और अगले दिन से एक कानून बना दिया कि आइंदा के लिए कोई बूढ़ा आदमी जो है वो यहूदी टैक्स नहीं देगा। एक आदमी की खातिर कानून बदल दिया, एक आदमी की खातिर। तो मेरे भाई और दोस्तों, ये ज़िंदगी है सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। और इसी तरह रात को एक दफ़ा गश्त कर रहे थे, एक घर के पास से गुजरे तो घर के अंदर से बच्चे के रोने की आवाज़ आई, तो गुजर गए वहाँ से कि बच्चे रोते रहते हैं। थोड़ी देर फिर घूम के आए तो फिर भी बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही है। साथियों से पूछा, भाई बच्चे के रोने की आवाज़ है, पहले गुजरे फिर भी रो था, अब भी गुजरे फिर रो रहा है। साथियों ने कहा कि बच्चे रोते रहते हैं, रो रहा होगा फिर। तो फिर गुजर के तीसरी दफ़ा फिर गुजरे तो बच्चा फिर भी रो रहा है। तो हर उमर ने कहा ये ऐसा नहीं है, ये बच्चे को कोई तकलीफ़ है इस वजह से रो रहा है। दरवाज़ा खटखटा दिया, दरवाज़ा खटखटाया तो उसकी वालदा बाहर आई, पूछा कि ये बच्चा क्यों रो रहा है। उसने कहा भूख की वजह से रो रहा है। तो पूछा कि इसको तुम दूध क्यों नहीं पिला रही, दूध नहीं है, खाने की कोई चीज़ नहीं। उसने कहा है, क्यों नहीं पिला रही। उसने कहा इसलिए नहीं पिला रही कि अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ी अल्लाह तआला की तरफ से एक कानून बना हुआ है कि बच्चा जब पैदा होगा उस वक़्त से उसका वजीफ़ा उसको नहीं मिलेगा, जब दूध पीना छोड़ देगा, खुराक खाने लग जाएगा, फिर जो है बैतुल माल की तरफ से उसका वजीफ़ा उसके वालदैन को मिला करेगा। तो मैं बच्चे को ज़बरदस्ती दूध छुड़ा रही हूँ ताकि ये दूध छोड़ दे और फिर इसका वजीफ़ा बैतुल माल से जारी हो जाए। तो हर उमर रज़ी अल्लाह तआला जब ये सुना तो वहाँ रोने लगे, ज़ारों को तो रोने लगे, आँखों में आंसू आ गए। तो फिर कहा कि ऐ उमर, इस तरह तो तुमने कितने बच्चों को रुला दिया, कितने बच्चे और उनकी माएँ, कितनी माएँ अपने बच्चों को दूध इस तरह से छुड़ाती होंगी कि इनका वजीफ़ा जो है खुराक, जब दूध छोड़ेंगे फिर वजीफ़ा मिलेगा। तो तूने तो ऐ उमर कितने बच्चों को रुला दिया। अगले दिन अपनी काबीना को बुलाया, बड़े सहाबा को बुलाया और अगले दिन से ये कानून बना दिया कि आइंदा के लिए जो बच्चा पैदा होगा उसका वजीफ़ा जब वो दूध छोड़ेगा उस वक़्त से नहीं होगा, जिस दिन बच्चा पैदा होगा वालदैन को उसी दिन से वजीफ़ा मिलेगा उसका। ये हर उमर रज़ी अल्लाह तआला की ज़िंदगी है। तो मेरे भाई और दोस्तों, अल्लाह ताला अल्लाह के नबी फरमाते अस्हाबिकन नुजूम बेअय्यिह मुक्तदैतुम इहतदैतुम, फरमाया मेरे सहाबा सितारों की मानिंद हैं, जिसके पीछे चलोगे, जो जिसकी इत्तबा करोगे तो जन्नत का रास्ता इख्तियार कर लोगे। इसलिए ये हमारे लिए मशाले राह हैं, हमारे हुक्मरानों के लिए भी, हमारे आवाम के लिए भी, हमारे सियासतदानों के लिए भी, हमारे बरादरी के बड़े लोगों के लिए, घर के बड़ों के लिए, उम्मत के हर हर फर्द के लिए अल्लाह ताला ने इनको नमूना बना के भेजा। इनकी ज़िंदगियां अख्तियार करने की ज़रूरत है। ये हमारे लिए नमूना है, ये हमारे लिए आइडियल है। अल्लाह जल्ला जलाला मुझे आपको इन हजरात की कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए और इनके नक्शे कदम पर अल्लाह हमें चलने की तौफीक नसीब फरमाए। आगे मुहर्रम शुरू हो रहा है, उस पर इंशाल्लाह मुहर्रम के अगले में इंशाल्लाह गुफ्तगू करूँगा। अल्लाह ताला मुझे आपको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। सुनते पढ़ लें।